गुड मॉर्निंग एवरीवन, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस द न्यू टॉपिक, द नेक्स्ट टॉपिक ऑफ द एल्डिहाइड एंड कीटोन, दैट इज केमिकल प्रॉपर्टीज। व्हेन यू विल सी द एल्डिहाइड एंड कीटोन्स, यू विल फाइंड दैट ऑल द एल्डिहाइड एंड कीटोन्स हैव सी डबल बॉन्ड ओ, दैट मींस द अनसैचुरेशन, एंड दैट अनसैचुरेशन सजेस्ट दैट द सिस्टम विल अंडरगो द एडिशन रिएक्शन। सो द एल्डिहाइड एंड कीटोन्स आर नोन फॉर देयर एडिशन रिएक्शन। If it is undergoing the addition reaction, then what type of addition reaction it will show? Whether it will show the addition reaction, that is the electrophilic addition reaction, or the nucleophilic addition reaction. For that, we will see that what type of the center is generating there. When you will see this carbon, carbon is less electronegative, or you can say electropositive with respect to that of the oxygen. So a positive center is developing here. A nucleophilic center is developing here, and so the carbonyl system, that is aldehyde and ketones, will undergo the nucleophilic addition reaction. So today we are going to discuss about the nucleophilic addition reaction, one of the most important reaction of this chapter. Then how the nucleophiles approaches on the aldehyde and ketones, and how the reaction takes place. We are taking the first example, and here I am taking a dummy example. This is the carbonyl system, C double bond O and A and B. This is not the A, B and C, three different alphabet. This C is representing the carbon, and A and B is representing any group. That may be any alkyl group, aryl group, or that may be hydrogen. In the case of aldehyde, that will be hydrogen. Any, at least one will be the hydrogen. So this is the carbonyl system, C double bond O. And when the nucleophile, I am representing the nucleophile with the letter N, U. When the nucleophile will approach, surely it will approach on the positive center, that is the nucleophilic center, and the bond will shift in this way. Then what will be the result? Result will be A, B and C. Nucleophile is here and here is the oxide, O negative. If there is a nucleophile, if there is a negatively charged species, there must be a positive charged species, the counter ion for the species. And if the counter ion was H plus ion, then what? The H plus ion will approach on the anion, that is the oxygen anion, and in this way that will form A, B and C. This is the nucleophile and this one is OH, and addition product found by the aldehyde or ketone. We have taken a generalized compound, so this may be aldehyde or ketone, any one of that, and both gives the same reaction, the same product. If you are taking another reaction, this is the C double bond O, हम यहाँ पे यूँ ही छोड़ दे रहे हैं, and when it will react with the HCN hydrogen cyanide, then how the hydrogen cyanide will break? It will break in the form of H plus and CN minus. It means the cyanide ion is a nucleophile. This one will approach on the carbon and will form CN. And this oxygen, by obtaining the negative charge, will become O negative. Or इस नेगेटिव पे ये पॉजिटिवली चार्ज हाइड्रोजन आयन अप्रोच करेगा और ये बना दिया साइनोहाइड्रिन। सिमिलरली इफ यू आर प्रोसीडिंग द सेम रिएक्शन विथ एनी अदर स्पीसीज, फॉर एग्जांपल इफ यू आर प्रोसीडिंग विथ HBr, Br नेगेटिव एंड H पॉजिटिव, अगेन द सेम रिएक्शन विल टेक प्लेस। द ब्रोमीन विल अप्रोच ऑन द functional group carbon, and oxygen will attain the hydrogen, and this is the addition reaction. So this is the general pattern of the addition reaction. We are going to take some of the examples for the nucleophilic addition reaction, some more examples of the nucleophilic addition reaction. Now we are seeing the reaction with sodium bisulfide, NaHSO3. NaHSO3.
the same pattern will be followed, Na plus and HSO3 minus. In this way, the sodium will approach on the oxygen and HSO3, that is the bisulfide ion, will approach on the carbon and will form COSO2H and ON. जैसा पिछली बार रिएक्शन हुआ था वैसा ही, इसलिए अलग से कुछ आपको एक्सप्लेन करने की जरूरत है नहीं। अब ये रिएक्शन तो हो गया, लेकिन ये स्टेबल नहीं होता, और स्टेबल ना होने की वजह से सोडियम प्रोटॉन एक्सचेंज हो जाता है और ये बनाता है COSO2Na and OH। ये तो हमने सीधे सीधे कर दिया कि एक्सचेंज हो जाता है, लेकिन जब आपको पूछा जाएगा कि व्हाई द एक्सचेंज इज टेकिंग प्लेस, कोई भी चीज हो जाता है ये तो मालूम है, लेकिन क्यों होता है ये मालूम होना जरूरी है। तो क्यों यहां पे एक्सचेंज हो जाता है, अगर आप देखें इन दोनों पोजीशंस को, तो हम पहले इस पोजीशन को एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये है आपका कार्बन के साथ ऑक्सीजन सल्फर डबल बॉन्ड ओ एंड ओ एच। अब ऐसी कंडीशन में देखिए, जो हाइड्रोजन के हटने के बाद एनायन डेवलप हो रहा है वो क्या हो रहा है, रिजोनेंस स्टेबलाइज्ड है, यानी एनायन इज वेरी मच स्टेबल। लेकिन अगर आप इसके केस में देखें तो यहां पे ये है आपका ओ निगेटिव, सोडियम के निकलने के बाद सिर्फ एक निगेटिव चार्ज है, यानी ये लेस स्टेबल है। और जब सोडियम लगेगा तो ये तो हमेशा आयनिक बॉन्ड ही बनाएगा ना, ये तो हमेशा आयन पे ही अप्रोच करेगा, तो सोडियम वहां पे अप्रोच करेगा जहां पर ज्यादा स्टेबल आयन हो, और श्योरली सल्फाइड आयन जो है यहां पे बाइसल्फाइड आयन जो बनेगा ये ज्यादा स्टेबल आयन जनरेट करेगा, और ज्यादा सल्फेट स्टेबल आयन जनरेट करेगा तो सोडियम हमेशा यहां पे लगेगा। सो द एक्सचेंज ऑफ सोडियम इज टेकिंग प्लेस, दिस रिएक्शन इज ऑल्सो कॉल्ड द सोडियम बाइसल्फाइड टेस्ट। यहां पे बनने वाले कंपाउंड जो है ये व्हाइट क्रिस्टल जनरेट करते हैं, व्हाइट क्रिस्टल, एंड दिस ऑफ द व्हाइट क्रिस्टल सजेस्ट दैट द कंपाउंड इज आइदर एल्डिहाइड और कीटोन, और यू कैन सी दैट द कंपाउंड इज अ कार्बोनिल सिस्टम, सो दे आर जस्ट सजेस्टिंग दैट द कंपाउंड्स आर द कार्बोनिल सिस्टम। सो द सोडियम बाइसल्फाइड टेस्ट इज डन फॉर द आइडेंटिफिकेशन ऑफ द सल्फाइड सिस्टम। अगर आपने बायोमॉलिक्यूल पढ़ रखा है तो बायोमॉलिक्यूल में आपको बताया गया है कि एल्डिहाइड की टेस्टिंग के लिए हम सोडियम बाइसल्फाइड टेस्ट करते हैं, और क्योंकि वो सोडियम बाइसल्फाइड टेस्ट नहीं देता इससे हम ऐसा कहते हैं द ग्लूकोज मे नॉट हैव कैन नॉट हैव द फ्री एल्डिहाइड ग्रुप, तो यहाँ पे इसके पास फ्री एल्डिहाइड ग्रुप नहीं है, ऐसा हम इस सोडियम बाइसल्फाइड टेस्ट की के वजह से कहते हैं। तो यहाँ पे ये एक टेस्ट है जो आपको बताता है कि वेदर योर कंपाउंड इज एल्डिहाइड और कीटोन और नॉट, वेदर योर कंपाउंड इज अ कार्बोनिल कंपाउंड और नॉट। हम नेक्स्ट रिएक्शन देखने जा रहे हैं, दैट द रिएक्शन ऑफ एल्कोहल, दिस वन इज द एल्डिहाइड और कीटोन, दैट इज द कार्बोनिल सिस्टम, एंड दिस वन इज एन एल्कोहल। अब यहाँ पे एल्कोहल जब ब्रेक करेगा तो सबसे पहले हम देखेंगे तो विच वन इज द न्यूक्लियोफाइल एंड विच वन इज द पार्शियली चार्ज ऑफ द इलेक्ट्रोफाइल। तो यहाँ पे आर ओ माइनस एंड एच प्लस, इस तरह से ये टूटेगा, आपको मालूम है एल्कोहल इसी तरह से टूटता है, एल्कोहल एसिडिक बाय द नेचर होता है। जब ऐसा टूटेगा तो आर ओ यानी एल्कोक्साइड आयन जो है ये एनायन की तरह न्यूक्लियोफाइल की तरह यहाँ पे कार्बन पे अप्रोच करेगा और बनाएगा सी ओ आर, और बचा क्या ओ एच। ये जो कंपाउंड बनता है इसे हम कहते हैं हेमी एसिटल, हेमी एसिटल। अगर इसे हम फर्दर एल्कोहल से ट्रीट कर दें तो ट्रीट करने पे क्या होगा, ये बन जाएगा आपका ओ आर, यहां से एक हाइड्रोजन इस हाइड्रोक्सिल ग्रुप के साथ जाएगा, बन जाएगा वाटर, यहां पे लिख देते हैं, और साथ में यहां पे आर लग जाएगा, दिस कंपाउंड इज कॉल्ड एसीटल। आई थिंक इट्स क्लियर टू ऑल ऑफ यू। नाउ वी आर सीइंग द रिएक्शन विद एथिलीन ग्लाइकॉल। अगर हम एथिलीन ग्लाइकॉल के साथ देखें तो ये है आपका कार्बोनिल सिस्टम, और जब इसके साथ हम ट्रीट करेंगे एच ओ
CH2OH। तो किसी एक का अप्रोच पहले दिखा देते हैं, दोनों दिखाएंगे तो ढंग से क्लियर नहीं होगा। तो यहाँ पे पहला किसका अप्रोच दिखा देते हैं, एल्कोहल है तो वैसे ही टूटेगा जैसा पिछला टूटा था, और ऐसा होने पे ये बनाएगा क्या, ये ऑक्सीजन अप्रोच करेगा कार्बन पे और ये वाला बॉन्ड शिफ्ट हो जाएगा ऑक्सीजन पे। तो एज अ रिजल्ट ये बनाएगा ओ सी एच टू सी एच टू ओ एच, ओ सी एच टू सी एच टू ओ एच। और ये क्या बन गया, ये अपने ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन को शिफ्ट करके एक निगेटिव चार्ज गेन कर लिया। अब ये निगेटिव चार्ज जाएगा यहां पे और ये यहां पे ब्रेक कर जाएगा, तो बन गया आपका सी ओ सी एच टू सी एच टू ओ एच, तो टूट गया। और ये है आपका ओ जो इसके साथ बॉन्ड बना लिया। बच्चा क्या, यहां पे ओ एच निकला, यहां पे एच निकला, ओ एच और एच मिलके बन गया वाटर। इस तरह से एक साइक्लिक कंपाउंड का फॉर्मेशन हुआ और इस कंपाउंड का नाम मैं यहां लिख देता हूं, इसे कहते हैं एथिलीन ग्लाइकॉल कीटल। तो ये कंपाउंड है एथिलीन ग्लाइकॉल कीटल एंड वन ऑफ द इंपॉर्टेंट रिएक्शन ऑफ द एल्डिहाइड एंड कीटोन। Now we are going to see the last reaction of this topic, that is the nucleophilic addition reaction, and that is the reaction with ammonia derivative, ammonia and ammonia derivative. So this is the reaction, C double bond O plus NH2 and Z. सबसे पहला क्वेश्चन यही आता है कि what is Z? यहाँ पे Z कुछ भी हो सकता है, alkyl group हो सकता है, hydrogen हो सकता है, या फिर कुछ और हो सकता है, ठीक है ना। अब यहां पे जब इसके साथ रिएक्शन कराएंगे तो क्या होगा, यहां पे सिमिलर रिएक्शन होगा जैसे पहले होता था न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। तो ये बन गया आपका सी ओ एच, जैसे पिछली बार हाइड्रोजन हर बार में एक्सेप्ट किया था वैसे ही है, बचा क्या एन एच जेड। लेकिन जब हम इसे हीट करते हैं तो हीट करने पर वाटर मॉलिक्यूल का लॉस हो जाता है, हीट करने पर वाटर मॉलिक्यूल का लॉस हो जाता है, और जब वाटर मॉलिक्यूल का लॉस होता है तो ये बन जाता है एन जेड। ओके, अगर हम एक एग्जांपल में जेड की जगह पे एक स्पेसिफिक कोई वैल्यू रख के देखें, तो अगर आपको यहां पे जेड की वैल्यू एच है तो बनने वाला प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, ये बन जाएगा सी डबल बॉन्ड एन एच, दैट इज कॉल्ड द एमीन। या फिर अगर Z की वैल्यू कोई एल्किल ग्रुप है, यानी कंपाउंड क्या है RNH2, दैट इज कॉल्ड द प्राइमरी एमीन। तो प्राइमरी एमीन के केस में बनने वाला जो कंपाउंड होगा इसे हम कहते हैं सिफ बेस। सिमिलरली 2,4-dinitrophenyl हाइड्राजीन से 2,4-dinitrophenyl हाइड्राजोन बनेगा और एक्सेट्रा एक्सेट्रा। जब आप देखेंगे न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन एनसीईआरटी की बात कर रहे हैं, एनसीईआरटी में जब आप देखेंगे न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन जहां टॉपिक है, उसके नेक्स्ट पेज पे आप देखेंगे टेबल बना हुआ है, और उस टेबल में इन सारी रिएक्शंस क्या क्या पॉसिबल रिएक्शंस है, उन सारे रिएक्शंस का एक कलेक्शन दिया हुआ है, एक बार उसे देख लीजिएगा। हम यहाँ पे उसे ड्रा नहीं कर रहे हैं क्योंकि ड्रा करने में काफी टाइम लगेगा, तो हमने सिर्फ वहां पे बोल दिया। एक बार अपनी बुक को पलटिए, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन टॉपिक में जाइए, एल्डिहाइड एंड कीटोन चैप्टर में, उस टॉपिक के नेक्स्ट पेज पे आप देखेंगे, टोटल तीन पेज में ये रिएक्शन दिया हुआ है, थर्ड पेज पे देखेंगे तो एक छोटा सा टेबल बना हुआ है जिसमें जेड की जितनी पॉसिबल वैल्यूज हैं वो रिएक्टेंट में क्या बोला जाएगा, प्रोडक्ट में क्या बोला जाएगा, किस तरह से रिएक्शन होगा, वहां पे डिटेल में लिखा हुआ है। सो दिस वाज द न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। द नेक्स्ट टॉपिक इधर रिडक्शन, और इस रिडक्शन टॉपिक को हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। टिल देन बाय, हैव अ नाइस डे।